हेलो गाइस, गुड आफ्टरनून। कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग अच्छे होंगे। देख सकते हैं दोस्तों, आज मौसम बहुत साफ है और अभी ठंडी ठंडी हवा चल रही है। बिल्कुल बादल थोड़ा थोड़ा आ चुका है। पता नहीं शाम को फिर बारिश हो सकती है। अगर अभी मौसम साफ है तो शाम को पता नहीं क्या होगा, तो पता नहीं, तो शाम को ही पता चलेगा। कितना अच्छे लग रहे हैं, ठंडी ठंडी हवा चल रही है। वाओ, बट ठंड भी बहुत लग रही है। वीडियो बना रही हूँ। ठंडी ठंडी हवा चल रही है बिल्कुल। आज का मौसम बहुत साफ, इसीलिए ठंड भी बहुत ज़्यादा लग रही है। आज सुबह से लेकर मेरे हाथ भी ठंडे हो चुके हैं। पत्ते झड़ झड़ के ना ऐसा लग रहा है सूख जाते हैं, पर सूखा होता है। और उधर हरा भरा लग रहा है, क्योंकि उधर पेड़ क्या बोलते हैं, सिमटा, हम लोग सिमटा बोलते हैं उसका आग भी जलाते हैं। मैं कभी आप लोगों को दिखाऊंगी सिमटा। अच्छा, ये पेड़ है ना, यही है सिमटा का पेड़। तो आप लोगों के साथ नहीं, मैं आप लोगों को कभी दिखाऊंगी कि सिमटा होता क्या है। इसमें जो पित्तू पित्तू नजर आ रहा है ना, वही है सिमटा, वही है सिमटा। वो पर दिख ही नहीं रहा है। कभी दिखाऊंगी सिमटा क्या होता है। न्यू न्यू बिल्डिंग बन रही है यहाँ पे, 3 मंजिल का, शायद नहीं, चौथा नहीं, 3 ठंडी ठंडी हवा चल रही है आज। और छोटा ही ज़्यादा बड़ा नहीं बना के, मैं कहीं जाऊँगी तो बनाऊँगी, क्योंकि यहाँ डेली डेली ब्लॉग डालूँगी ना, तो एक ही जगह
हमेशा बर्फ रहती है, हमेशा बिल्कुल वो बर्फ से ढकी पहाड़। तो फ्रेंड्स आज इतना ही, टाटा बाय बाय, अगले वीडियो में मिलते हैं। मैं एंड कर रही थी वीडियो, मैंने सोचा आप लोगों को जॉन का दिखा दूँ कैसा बैठा हुआ मिट्टी में नहा है ना। जब ये गर्मी आएगा ना उस टाइम में आएगा, और वो टॉम भी बैठा हुआ है चुपचाप। अब यहाँ से जाऊँगी ना छेड़ेगा मुझे।